से मैंने मीशो से 399 के मैंने ये फ्रूट कंटेनर मंगवाए थे, जो कि बहुत ही अच्छे निकले। मैंने इसे फटाफट से ओपन किया क्योंकि मुझे डर था, मेरे साथ एक बार स्कैम हो चुका है जिसका मैंने वीडियो डाला हुआ है। तो देखिएगा मेरे से फिर स्कैम ना हो जाए, इसलिए मैंने इसे फटाफट से ओपन किया। क्योंकि डिलीवरी बॉय ऊपर डिलीवरी देने गया हुआ था, तो मैंने इसे फटाफट से ओपन करके देखा और इसकी लीडेज भी चेक कर ली थी, जो कि बहुत बहुत ही अच्छा और बहुत ही यूजफुल था। मैंने इसमें 2 कंटेनरों में मैंने अपनी वेजिटेबल रखी, तो मेरे 8 दिन से यूं ही बनी हुई है वेजिटेबल भी।